सो हेलो गाइस, मैं मोनू। सो गाइस, ये हमारी गाड़ी है, हुंडई एक्सेंट है। तो इसमें जो इशू आ रहा है, गाड़ी तो लेट स्टार्ट है और मिशिंग की प्रॉब्लम है। ये पूरी कहाँ जा रही है और इसमें चेक इंजन लाइट भी ब्लिंक कर रही है। दिखाते हैं आगे से। ये सो गाइस, इसे दिखाते। सो गाइस, इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है, गाड़ी मिसिंग कर रही है और स्टार्टिंग पे इशू है। ये स्टार्ट हो रही है, कितनी खड़खड़ा रही है। ये इसमें मिशिंग की प्रॉब्लम है। बाकी करते हैं, इसमें लगाते हैं स्कैनर, फिर दिखाते हैं क्या इशू आ रहा है। रेस दे और जैसी रेस दोगे वैसे फड़फड़ाएगी और बंद हो जाएगी गाड़ी, वाइब्रेट करेगी बहुत। ये सो गाइस, ये मिसिंग कर रही है, तो लगाते हैं स्कैनर, फिर दिखाते हैं क्या इशू है।